सर्दी में खांसी होना एक आम बात है, लेकिन क्या जानते हैं कि अनार के छिलके इससे दूर कर सकते हैं। अनार खाने के फायदे तो आपको पता हैं, लेकिन इसके छिलके भी बहुत फायदेमंद होते हैं। ये सर्दी, खांसी और गले की खराश को कम कर देते हैं। आपको खांसी हो रही है तो अनार के छिलकों को धूप में सुखा लें। इसे महीनों तक आप स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। 1 लीटर पानी में लगभग 3 इंच का छिलका डाल दें। इसे डालकर उबालें और छान लें। पूरे दिन आप इसे सिप सिप करके पिए, आपकी खांसी दूर हो जाएगी। आप चाहें तो इसे किसी फ्लास्क में भरकर रख सकते हैं और पूरे दिन इसका इस्तेमाल करें। अगर आपको पानी अच्छा नहीं लग रहा है तो आप इसकी चाय भी बना सकते हैं। अनार की चाय बनाने के लिए 1 कप छिलके लेकर उन्हें धो लें। इसके बाद उन्हें सुखा दें। जब सूख जाए तो मिक्सी में पीस लें। अब इस पाउडर को आप एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दें और जब भी आप चाय बनाएं ये पाउडर डाल दें।